नमस्कार दोस्तों, अगर आपकी बाइक भी कुछ इस तरह से आवाज़ करे तो उसको कैसे सही करते हैं दोस्तों, उसके बारे में बताएंगे। ये आवाज़ जो आ रहा है वो सेल्फ मोटर से आ रहा है आवाज़, तो इसको ओपन करते हैं सेल्फ मोटर को, तो इसको ऑयलिंग ग्रीसिंग करके इसको लगाएंगे। तो बना रहेगा दोस्तों वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तो मोटर को खोलने के लिए दोस्तों, तो सेल्फ को ओपन करने के लिए दोस्तों यहाँ पर 3 ठो बोल्ट दिया है 8 नंबर का। इसमें 3 8 नंबर स्क्रू को खोलेंगे दोस्तों बोल्ट को। एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ और एक यहाँ है, 4 बोल्ट हैं। तो चारों को खोलेंगे। उधर का नहीं खोलेंगे दोस्तों, मैग्नेट साइड को, ये बाहर से भी बन जाता है। जैसे इधर का कई लोग खोल देते हैं इधर साइड के, तो इधर को नहीं खोलेंगे, सिर्फ उधर का बस बोल्ट को खोलेंगे 8 नंबर का, तीनों बोल्टों को। और आप लोग को दिखाते हैं कैसे बनाते हैं इसको। तो बोल्ट को खोल लेते हैं। ये स्प्लेंडर है, BS6 है, 1 टच वाली गाड़ी। तो इसको खोलते हैं दोस्तों। 8 नंबर बोल्ट को खोलेंगे तीनों चारों को। ज़्यादा बात पसंद नहीं करें। चारों 8 नंबर बोल्ट को खोलेंगे, कुछ इस तरह से खोलेंगे दोस्तों। ये आवाज़ क्यों करता है उसके बारे में बता देते हैं दोस्तों कि इसका बेरिंग यहाँ पर जो ग्रीस लगा रहता है वो सूख जाता है, जिसकी वजह से आवाज़ करता है। इसको एक करके सबको खोलेंगे बाहर। ये तीन को बाहर हैं, आप लोग को दिखा देते हैं कितना बेस्ट है इसमें। आवाज़ कहाँ से आ रहा है उसको बताता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जो बेरिंग दिख रहा था उसको बूस्ट सूख जाता है तो आवाज़ आने लग जाता है। जैसे कि इसमें क्या करेंगे, इसको साफ करके इसमें ऑयलिंग ग्रीसिंग डाल के इसको पैक करेंगे, फिर आवाज़ बंद हो जाएगा। आप लोग को दिखा देता हूँ मैं लगा के। अगर वो कार्बन तो भी ठीक है, अभी कार्बन चलेगा, तो इसको हवा मार के इसको साफ कर देंगे और इसको ऑयलिंग ग्रीसिंग लगाने देंगे इसमें। हवा मारेंगे दोस्तों कुछ इस तरह से। इसको रेत मार देंगे साइड को, अनेचर को। इसको साफ कर लिया दोस्तों। अब इसमें ग्रीस लगाएंगे अंदर में। इसमें ग्रीस लगा लेंगे दोस्तों हल्का हल्का कुछ इस तरह से, और इसमें भी लगा लेंगे ग्रीस। स्प्रिंग को लगा लेंगे दोस्तों ये करके। इस फर्नीचर को अब लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर। अब इसके बाद इसको लगा देंगे इसके पीछे वाले भाग को। पहले इसमें ओरिंग को लगा देंगे यहाँ पर। बस इसको इस तरह से लगाएंगे दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर 2 घाट हैं, यहाँ पर 2 घाट हैं। इसको फर्स्ट से लगाना है, अगर धीरे से लगाएंगे तो अनेचर बाहर फेंक देगा। तो इसको इस तरह से लगा देंगे और इसमें बोल्ट टाइट कर देंगे। अब इसका जो बोल्ट खोले थे उसको लगा देंगे बारी बारी से। एक यहाँ लगेगा दोस्तों अनेचर के वर्किंग वाला वायर में। यहाँ पर लगा देंगे और एक यहाँ पर। अब उसको टाइट कर लेंगे 8 नंबर के पाने से। हल्के हल्के यहाँ से टाइट करेंगे इसको। देख सकते हो टाइट हो गया। अब मैं आप लोग को आवाज़ सुना कर दिखाता हूँ इसका। देख सकते हो पूरा बंद हो गया आवाज़। अगर आपकी गाड़ी में भी है इस तरह से आवाज़ आए दोस्तों, तो इसको मोटर को इस तरह से बनाना। अभी बैटरी रिचार्ज बताया दोस्तों, लेकिन आवाज़ पूरा दब गया है, पूरा बंद हो गया, खत्म नहीं हो गया आवाज़। देख सकते हो बैटरी रिचार्ज बता रहे थे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।